यहाँ पर आज यह शेर पीछे से आकर इस जेब्रा के पीठ पर चढ़ जाता है और उसे जमीन पर गिराने की कोशिश कर रहा है, लेकिन जेब्रा हार नहीं मानता। वह डटकर शेर का मुकाबला कर रहा है। शेर का दोस्त भी उसकी मदद के लिए आगे आने लगा ताकि दोनों मिलकर जेब्रा का शिकार करें, लेकिन दूसरे शेर को देखकर जेब्रा का दिमाग ठनक गया। वह सोचने लगा, अब तो मेरी जान बचने सी रही। इसीलिए वह अपना सारा दम लगाकर शेर को लेकर ही भागने लगा। हालांकि कुछ देर घसीटते हुए जाने के बाद शेर की पकड़ छूट गई और जेब्रा भाग गया।